अज अस दरिया सतलुज बलाए खड़े से। अज 5 अगस्त है। अज पानी ढेसर का काफ़ी सारा जमीन फैलिया खड़े वे। ये पानी एक आया खड़े ये यके जरे न सारे नाल आए पानी देखे वे हमरे। शाम का टाइम है ही टाइम बाग शागी बैठन कल परसों सब वीडियो बना दी गया तो ऊँ जा दो कने खड़ा। अज पानी एक बारू आया खड़े वे देख लो। जोर का पानी बांधा पे जमीन कने होन पानी बाहरों निकल है। ये नाल हिफाजती बांडी ते पेन विच दारू ये नज़र दे पंजरे ये पानी को झले सन। इन्हें झलिया तो ठीक है ना झले तो वाल पानी सीधा अपने कने आवे सी। ये लंगर वाली साइड है। रश चेक करो नज़ारा। अजन भी लोग दिल बात पानी अपने जमीन गुडों चेक दे देंदे खड़ा। शाम का टाइम है। अल्लाह खैर करे सी पानी बाहरों तक है ना सी बन झल गए सन। अगर पानी का प्रेशर थी वे ना ज्यादा वाल बन भी तरोड़ पानी आ सकते सारे घर। बाकी चना का जरा ना चना का बुरा हाल है। वो पानी ढेसर का बाहर आया वो सारे दारेपुर तक पहुंचा सी। कल अस ही जगह तो खड़े रह गया है जितना का पानी आया खड़े। पानी जाऊँ जाऊँ ज्यादा थी ना आंदे। ये सारे बंदे इंजॉय करें बैठन। कुछ मच्छी वठा किते बैठे ने टेंट लई खड़न वे। चौधरी ख्याल करें वे ख्याल करें। शाम का टाइम है लोग इंजॉय करें वदन ते डरे वदन वे ता कने या चाहिए बदनी आवे पानी आसी क्या ना आसी क्या दे आवे पानी ता कने देखो सही बंदे खुश थे ना दिन पानी आवे आवे सारे इलाके बुढ़ा आवे जरे गरीब बैठे। इंशाल्लाह कल था पानी